आप सब्र करें, जो मेरा रब चाहता है उस पर राजी रह के देखें जरा, फिर जरा राजी रह के देखें, फिर देखें कि मालिक का फैसला क्या है। वो आपके हक में कोई रहमत वाला फैसला ही फरमाएगा, फिर जरा इंतजार करके देखें, फिर जरा सब्र करके देखें। फिर वो कहता वह बशीर साबिरीन, महबूब जी जिन्होंने सब्र किया है ना, इन्हें मेरी रहमत की खुशखबरी